आराम से। Okay, today we'll start with English or with Hindi? English, fast English. No. Andro is Hindi. Hindi is better. Yes, better. Everyone will understand. Yes, Okay, that's one, right? Speak in Hindi. Okay. Yeah. Oh. Go. There's two girls are so pretty, so we can try to. It's okay, no need to say anything about them. We'll go. So भाइयों, अभी हम लोग घूमने के लिए आ चुके हैं। इंट्रो अभी नहीं दूंगा, अभी आप लोग देखते रहो। इंट्रो इधो क्या इको पार्क बोल रहे हैं, इको पार्क में जाके आप लोग इंट्रो देगा। हम लोग दोनों, हम लोग तीनों भाई एक साथ देगा इंट्रो। So you can just enjoy the view here. So let's go. Take it, my brother. Now he will shoot the video. Yes. You just keep here. If you want to stop this. Okay. आराम से। आप एक YouTube channel, guys. So we are right now in Richin Eco Park. So as we are three brothers together here, आज हम लोग आ चुके हैं 3 भाई एक साथ घूमने के लिए। The place name is Eco Park. So आज देख लो नीचे का। Recently we reached here. No any plan. और आज आप लोग देख सकते हो यहाँ का। जूस ले लो, you can take the juice. So भैया अभी लेने जा रहे हैं हम लोग का बड़ा भैया है ये। इसका भैया का नाम है देवराज ब्रो। अभी यहाँ पर लेने वाला है भैया कुछ सामान ये हम लोग का शिवम भाई जो कि रफ्तार ये भी बनता है। भैया भी लेने वाला है कुछ सामान। हेलो गाइस, आज कुछ खराब हो गया मेरा, नीचे से ऊपर तक दिखाओ तो ब्रो। देख लो भाई कैसा हालत में आ गया भाई। मैं एकदम ईमानदारी से आया हूँ, ना कोई कुछ है एकदम। लोग तो सोचेगा कुछ क्या बोलेगा रिसेंटली भाई सच में नो प्लानिंग भैया समझ कोई भी नहीं है। ये 50 यहाँ पर एक भैया मजा ले रहा है एकदम। मजा में सजा खाने वाले हम लोग अभी। यहाँ पर एक फ्रिज भी नहीं है, ठंड भी नहीं है। मजा छे
निशा बोलता Where is the way you can the husband here is still so No, I did for me and today is my first मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ भाई इको पार्क पर देखने वाला हूँ क्या क्या है और यहाँ का आप लोग को व्यूज़ मिल जाएगा काफ़ी सारा सुंदर सब आप लोग को दिखाने वाला हूँ बिहाइंड कैमरा तो वाओ इट्स रियली अमेजिंग अमेजिंग तो गाइस अभी हम लोग का फेस तो बहुत देख लिया, अभी पीछे से देखो थोड़ा अभी सा पीछे से नजारा। दिखाने वाला हूँ अभी खाली बैक और ये है इको पार्क जो मेघालय चेरापुंजी आप लोग देख सकते हो कुंडी इधी तो अभी हम लोग इस साइड पर जाना है यहाँ पर आप लोगों को कुछ खेलने का खिलौना कुछ मिल जाएगा जैसे कि ऐसे खेल सकते हो बच्चे के लिए और यार काफ़ी अच्छी लग रही है हम लोग का बस्ती में बहुत ज़्यादा गर्मी है इसलिए हम लोग आ चुके हैं रिसेंटली इन चेरापुंजी थोड़ा हवा खाने के लिए ठंडा खाने के लिए यहाँ पर और एक मज़ा भी ले चुका है भैया ने और ये एक और फ्रूटी हम कभी कब से सोच रहे हैं कि ये मज़ा है लेकिन अभी देख रहे हैं फ्रूटी है ठीक है और ये देख सकते आप लोग हॉल जो कि रेनफॉल बहुत छोटा रेनफॉल है Dubai, you know the bridge of Dubai, Wariu. यस दिस वाटर विल गो इन दुआ ब्रिज सो आप लोग देख ही चुके होगे पहले भी यस वी आर इंग्लिश मेकर लाइक द इंग्लिश मेकर डू यू नो यस वी ये टाइटैनिक इंग्लिश और भाई कसम से ये आप लोग व्यूज देख सकते हो वाओ इट्स अमेजिंग फोटो मार के ना फोटो तो लॉय के ना इमान स्किन वाओ ब्रो सच में प्लीज विजिट हियर एंड एंजॉय द फील द प्लेस आई कांट से एनीथिंग अबाउट दिस यू जस्ट कम एंड फील दिस फील द व्यू बिकॉज आई ऑलरेडी फील इट और आप लोग को देख सकते हो यहाँ पर है जो कि सेवन सिस्टर फॉल अभी भैया बोल रहे हैं कि फोटो लेने वाला है और यहाँ पर एक मजा मारने वाला है देख सकते हो फ्रूटी एकदम टपाटप मार दिया है और काफी सारे लोग हैं पहले यहाँ आने से पहले खरीदो फ्रूटी देन उसके बाद मजा लो पहले इसका बाद मजा लो और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो अमेरिका सिस्टम घर भी मिलेगा आप लोग को यहाँ पर कसम से ही आप लोग को रेंट पे मिल जाएगा मतलब एक दिन के लिए 2 दिन के लिए आप लोग जितना दिन रह सकते हो यहाँ पर इतना दिन रह नहीं सकोगे सो यहाँ है यस नाउ टेलिंग द our brothers he said that you can take the views only 30 seconds or 40 seconds to put in your status in WhatsApp status यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ का रास्ता वहाँ पर पूरा बांग्लादेश जाता है यहाँ का पानी बीच में जो देख रहे हो आप वही है सच में ओ है सेवन सिस्टर फॉल और भैया क्या बोल रहे हैं देखने वाला है हम लोग सो गाइस चलो भागो समथिंग हैपनिंग देयर वी हैव टू लुक लेने वाला है अभी हम भाई का फोटो शूट ले गए अलग मौसम का होगा ये देख लेना भाई लोग Hagrama. Look him here. It look like awesome. Very handsome boss. अभी हम लोग मैं खाने वाला हूँ फ्रूटी भाई बहुत गर्मी तो अभी नहीं है लेकिन फिर भी फोटो मारेंगे हम जाए वो है बांग्लादेश ये है बांग्लादेश गाइस दुजने उठाओ इतने फोटो मारा मैं दुजने उठिंग एकदम ऐडी सा फोटो मारो ओ या भाई फोटो खींचने वाला है हम लोग को so I can post it
Come close, bro. Oh. So आरो कोट जाए कौन पार्क को जाए? The wasting park. सच में भाई। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। वाह। Cool. Cool. भाई एंड्रॉइड मोबाइल से खींचने का कुछ अलग ही मजा है। हाँ ना ही कोई कैमरा है ना कोई DSLR ना कोई GoPro जस्ट समझ रहे हो ना समझने की कोशिश करो यार मेरा दुख को और आप लोग देखने को मिल जाएगा यहाँ का व्यू यहाँ पर अभी तक दे आर वेरी बिजी टू टेक फोटो और यहाँ का अंदर का नज़ारा कुछ इस तरह भाई ये मोटा देखो इधर वो खराब लग रहा है आजकल साथ में कुटी सुती पेट छेद लगाया सब ये मोटा देखो ना मगा आजकल भाई इसका चश्मा लगाया अपन ये नॉर्मल गाइस कसम से बांग्लादेश के देखो भाई अगर जोरदार बारिश गिरे तो क्या होगा बांग्लादेश की ऐसी भी बांग्लादेश नहीं है पहले जैसा हो और क्या फोटो खींचे भाई एक बहुत दिन होल मैं व्हाट्सएप डीपी रखा ना यहाँ पर फोटो खींचे मुझे ओ डीपी उठले मसला फोटो यहाँ पर ले भाई यहाँ पर yo what's up guys हम यार पता यार असमोर हमारे फिशनों को मालूम है भाई ये एकदम लगा मार दो ये अभी तक नहीं हुआ भाई हंगामे अपन क्यों नहीं यहाँ पर छोटे छोटे बच्चे लोग खेल रहे हैं देख सकते हो आप लोग मैं मोनू डियरू हूँ यहाँ पर मैं आ चुका हूँ एक बार वीडियो बनाने के लिए सॉरी कॉपिंग मोनूस फाइस अपना फोटो मार ट्राई साथी पूरा और एक आ चुका है फ्रंट कैमरा गाइस सो यहाँ का नज़ारा कुछ काफ़ी शानदार है देख सकते हो इट्स लुक लाइक अमेजिंग गाइस इको पार्क पीछे बांग्लादेश भी देख सकते हो आप वहाँ पर भैया भी बिजी है भाभी के साथ really it's amazing I can't explain I can't express the feel guys just visit here and feel what you want to do with not with here so कहता हूँ so bye bye take care and वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो को अच्छा लगे तो सब्सक्राइब शेयर एंड कमेंट एंड शेयर विद योर फ्रेंड बाय बाय टेक केयर गाड़ी लाइट माल लाइट मालूम Hello guys, we are right now in Cherrapunjee, so we will fill up our petrol. So you can see. ये है हम लोग का बाइक आदम कुटुम बाइक जब थोड़ा पैसा का नया बाइक लेगा गाइस जो बॉटल है चांद है और ये रहा पेट्रोल पंप अभी हम लोग इस पर तेल डालेंगे थोड़ा सो गाइस आप थोड़ा आगे में फ्रेंड तो हम लोग अभी पेट्रोल पंप में चेरापूंजी बोलता है इसको उसका पेट्रोल गया सो नाइट के टाइम वीडियो कर रहे हैं तो आप लोग को दिखाएगा ये देखिए नज़ारा ये देखिए बादल